हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू एनजीवेल। आज हम फिर से लेकर आए एक नया प्रोडक्ट एनजीवेल की साइट से, जो है 36 kD का टॉर्च रेड स्विच, जो आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं। अगर आपको इसे ऑर्डर करना हो या इससे जुड़ी जानकारी चाहिए हो तो हमारे दिए गए नंबर पे और हमारी दी गई वेबसाइट पे जाके विजिट करें। साथ ही हम फ्लिपकार्ट और अमेजोन पे भी अवेलेबल है, तो आप वहां पे भी जाके ऑर्डर कर सकते हैं। इसका प्रोडक्ट का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जाके ऑर्डर करिए। धन्यवाद।